तो आज का पूरे का मौसम देख के लग रहा है कि बहुत ज़ोर से बारिश होने वाली, और हवा तो इतनी चल रही थी कि ये चेयर ने अपने आप को दे मारे रेलिंग पे, और पूरा स्विमिंग पूल का पानी ऑलमोस्ट समुंदर के ऊपर जाने वाली थी। और मैं यहाँ पे मज़े ले रही हूँ मस्त मस्त हवा का, लेकिन आंखों में कचरा भी जा रहा था यार। फिर थोड़ी देर में बारिश चालू हो गई और मैं थोड़ा भीग रही, और देखते देखते ये बारिश इतनी ज़ोर से चालू होने लगी कि क्या बताएं। और आज हम लोग सब यहीं पे रहने वाले हैं, घर कोई नहीं जा पाएगा, सबका ड्यूटी ओवर हो गया है, फिर भी हम लोग जाने का वेट कर रहे हैं। इस छुट्टी के बाद मैं आ जाती हूँ घर पे और अपने चेहरे को थोड़ा निखारने लगती हूँ, लेकिन कोई तो बंजर मरुभूमि में पौधा उगाने की कोशिश कर रहे हैं। और ये फ्री का सर्विस मुझ गरीब को भी थोड़ा सा मिला। और हमारी जायदाद की मालकिन यहाँ पे आम काट रही है, इसकी जेली बनेगी की। फ्रेश होने के बाद मैं निकल पड़ती हूँ प्रेयर के लिए। जैसे कि मैं हमेशा बोलती हूँ कि दिन भर कुछ भी करो, लेकिन शाम को ईश्वर के चरणों में जाओ। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।